नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में साउंड का कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, साउंड कम आ रहा है, किसी का फ़ोन वगैरह आ रहा है, साउंड बहुत कम है, तो उसको कैसे चेक करना है, कैसे उसको सही करना है, आप पूरा वीडियो देख लीजिएगा। आपको बता दूँगा कैसे उसको सही करना है दोस्तों, 2-3 स्टेप में बता दूँगा दोस्तों। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश होगा, जो लोग भी चैनल में नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, क्योंकि इस चैनल पे कंटिन्यूअस ऐसा ही वीडियो मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो बढ़ाने करते स्टार्ट करते हैं और दिखाते हैं कैसे उसको चेक करना है दोस्तों और कैसे सही करना है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं कि अगर लो साउंड है तो क्यों है, उसको चेक करते हैं दोस्तों। 2-3 सेटिंग बताऊंगा, उसको आप ऑन कर लेंगे तो एकदम सब कुछ सही हो जाएगा। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। सबसे फर्स्ट जो सेटिंग होगा वो साउंड एंड वाइब्रेशन में आपको चले जाना है। यहाँ पे जाने के बाद आपको यहाँ पे चेक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं, पहले तो ये जो है म्यूट तो नहीं है ना, क्योंकि म्यूट होने पे आपको आवाज़ नहीं आएगा, साइलेंट रहेगा। या वाइब्रेट होगा तो भी आवाज़ नहीं आएगा। तो ये चीज़ पहले तो साइलेंट साउंड में होना चाहिए, ये फर्स्ट आपको चेक कर लेना है। दूसरा, सिस्टम साउंड पे चले जाना है। ये देख सकते हैं, सिस्टम साउंड पे चले जाना है। यहाँ पे भी चेक कर लेना है कि ये जो वॉल्यूम है, सिस्टम साउंड का वॉल्यूम है, ये बहुत लो तो नहीं है ना, ये मीडियम होना चाहिए या ज़्यादा होना चाहिए। सही है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो सेटिंग है वो क्या करना है, आपको सेटिंग में ही मिल जाएगा। एक तो अगर यहाँ पे मिल जाएगा डू नॉट डिस्टर्ब, एक ऑप्शन ये होता है। अगर यहाँ पे मिल जाएगा तो वहाँ से उसको ऑफ कर देना है अगर ऑन होगा, क्योंकि अगर डू नॉट डिस्टर्ब लगा देंगे तो किसी का भी फ़ोन आएगा, आपको पता नहीं चलेगा दोस्तों। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरे नहीं दिख रहा है, तो आपको क्या करना है, ये जो जहाँ पे इंटरनेट रहता है उसी जगह जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब, ये ऑन होगा आपका, तो इसको आपको ऑफ़ कर देना है, क्योंकि ऑन करेंगे तो किसी का भी फ़ोन आएगा, आपको पता नहीं चलेगा। यहाँ पे आपको ऑफ कर देना है, ठीक है। उसके बाद इसी जगह एक और ऑप्शन है, यहाँ पे देख सकते हैं साउंड का ऑप्शन है। और साउंड का इसमें बहुत सी जगह पे यहाँ पे भी साइलेंट का ऑप्शन होता है, तो वो भी यहाँ पे चेक कर लेना, कहीं साइलेंट वगैरह तो नहीं है ना। इसी जगह से भी वो चीज़ चेक कर सकते हैं, अगर साइलेंट होगा तो साउंड में कर देना है। तो ये 3 सेटिंग कर देंगे, आपका जो भी आवाज़ लो आवाज़ का वो है, कमी है, वो सही हो जाएगा दोस्तों। तो इसी तरीके से आपको चेक कर लेना है साउंड का इफेक्ट, कि कहीं आपने लो साउंड में तो नहीं किया है या साइलेंट में तो नहीं किया है दोस्तों ना। इसी वजह से आवाज़ वगैरह फ़ोन आने पर नहीं होता है। सबसे लास्ट में आप अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर देंगे दोस्तों। रीस्टार्ट करने से सारा सेटिंग जो और कोई सेटिंग भी होगा वो भी सही हो जाएगा, और आपका जो साउंड कम हो वो भी सही हो जाएगा। तो ये सबसे लास्ट वाला होगा, आपको ये चीज़ करना है तो दोस्तों। आशा करता हूँ वीडियो आप लोग को समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव। कुछ कमी होगी तो एक कमेंट करके भी बताइएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक हर हर महादेव।